आज ज्यादातर दवाएं सिर्फ लक्षणों को नियंत्रित करती हैं। लेकिन प्राकृतिक उपचार अधिक गहरा होता है। ये मूल कारण पर काम करता है। ये इम्यूनिटी को मजबूत करती हैं, शरीर का प्राकृतिक संतुलन बहाल करती हैं। प्राकृतिक चिकित्सा आपके शरीर से संघर्ष नहीं करती, बल्कि शरीर को ठीक होने में सहायता करती है। एक स्वस्थ जीवन शैली स्वाभाविक रूप से, क्योंकि सच्चा स्वास्थ्य सिर्फ आज बेहतर महसूस करना नहीं है, सच्चा स्वास्थ्य लंबे समय तक फिट और संतुलित रहना है।